हेलो मैकेनिक दोस्तों, मैं हूं सद्दाम हुसैन और आप देख रहे हो ये मोटरसाइकिल मैकेनिक। तो दोस्तों आज मेरे पास आई हुई है हीरो होंडा पैशन प्रो बाइक है। तो ये बाइक का देखिए दोस्तों कितना साउंड हो रहे हैं स्टार्ट देने पर। दोस्तों देखिए टेक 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 बहुत ज़्यादा साउंड हो रही है। ये टाइमिंग सेन का साउंड है दोस्तों, टेक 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 साउंड हो रही है। मैंने अभी टाइमिंग सेंस करना है, देखिए कैसे टाइमिंग सेंस करना है दोस्तों, देखती रहे वीडियो। दोस्तों मैंने सबसे पहले ये सेन कवर को खोल लिया दोस्तों, उसके बाद में ये मैग्नेट कवर को निकाल दूंगी दोस्तों। 8 mm नट जो है वो खुलना है सबसे पहले। ऐसा करके दोस्तों मैंने मैग्नेट कवर निकाल दिया। उसके बाद ये जो मैग्नेट कवर को जो कपलर है वो भी खोल दिया दोस्तों। अब मैग्नेट को मैंने खुल सके हो दोस्तों, ये मैग्नेट पुलर के ज़रिए से दोस्तों ऐसा करके टाइट देने पर मैग्नेट रिमूव हो जाएगा दोस्तों। ऐसा करके प्रेशर देने पर दोस्तों मैग्नेट रिमूव हो जाएगा। दोस्तों ये सब देखिए बहुत धूली मिट्टी है, ये मैंने हवा मारकर मैंने साफ कर दिया दोस्तों, देखिए। उसके बाद ये प्लेट जो है, प्लेट पर देखिए दोस्तों 2 स्क्रू है, ये स्क्रू खुलना है। उसके बाद ये प्लस के ज़रिए दोस्तों ऐसा करके प्रेशर देने पर ये रिमूव हो जाएगा दोस्तों, देखिए। उसके बाद ये कितना टाइमिंग सेन लूज है दोस्तों, देखिए एकदम लूज है, इसलिए तो बहुत गाड़ी टेक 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 साउंड कर रहा है दोस्तों। ये टाइमिंग सेन को जो एडजस्टर है उसका नट मैंने खोल दिया दोस्तों। इसका अंदर देखिए स्प्रिंग है दोस्तों, वो भी खोल दिया दोस्तों। ऐसा करके दोस्तों ये अंदर में देखिए प्लास्टिक का पिनियन है, वो भी खोल दिया। उसके बाद ये टाइमिंग सेन को जो इस पॉकेट है उसका 8 mm को नट वो भी खोल दिया दोस्तों मैंने, देखती रहे वीडियो। चैनल पे अगर नए हो दोस्तों सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर से ज़रूर प्रेस कर दीजिए, वीडियो लाइक कर दीजिए दोस्तों। दोस्तों इसका देखिए 10 mm का जो नट है वो भी खुलना है दोस्तों। इसका अंदर एक रबर का राउंड रबर है, वो भी खुलना है दोस्तों। दोस्तों ऐसा करके मैंने टाइमिंग सेन रिमूव किया दोस्तों। ये रबर, ये राउंड रबर है, मेरा टाइमिंग सेन निकल चुकी है दोस्तों। दोस्तों ये मेरा रोलन कंपनी का टाइमिंग सेन है, ये अच्छा वाला सेन है दोस्तों।
ये टाइमिंग सेन मैंने ऐसा करके देखिए कितना बड़ा हो रही है। पुराना वाला जो चेन है कितना बड़ा हो रही है। देखिए मैंने ये टाइमिंग सेन को एक तार के ज़रिए से अंदर में डाल चुके हैं दोस्तों। ऐसा करके डालना है दोस्तों। ये राउंड रबड़ को मैंने अंदर में डाल दिया दोस्तों। उसके बाद ये प्लास्टिक का पिनियन जो है वो भी लगा दिया दोस्तों। ये मैंने प्लेट है, ये प्लेट लगा दिया दोस्तों। ये मैंने स्क्रू है, ये 2 स्क्रू लगा दिया दोस्तों। दोस्तों ये मैग्नेट पर टी मार्क मिलाना है दोस्तों। इसके बाद ये जो हेड पर जो मार्क है और ये टाइमिंग से इस पॉकेट जो मार्क है ये दोनों लेबल करना है दोस्तों। लेबल करके ये इस पॉकेट लगाना है दोस्तों। दोस्तों ये दोनों मार्क लेबल हो चुकी हो दोस्तों, देखिए। उसके बाद ये मैग्नेट से जो टी मार्क है वो भी मिलाना है दोस्तों। ऐसा करके टाइमिंग से मिलाना है दोस्तों।
दोस्तों ये मेरा टाइमिंग चेन फिटिंग कंप्लीट हो गया। देखिए आपके सामने ये गाड़ी स्टार्ट देकर साउंड सुनाई दे रही है। दोस्तों कितना अच्छा साउंड हो रही है गाड़ी का। देखिए दोस्तों।